अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत? ठीक हो? फिट हो? अगर तुम मेरे चैनल पर नवे है तो सबसक्राइब करके रखो तो बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करो ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो तुम दोस्तों तक पहुँच वजे। मैं को अपनी बाइक की सैटिंग करवानी ही तो मैं अज गुलेंदा रह गया। मिस्त्री मेरे को कज़न मेरे दसे बजुर्ग जो ना सही काम करें तो सही देखने लगे वे। महंगा तो ज़रूर है लेकिन ये जो कम इंदा बेहतरीन होंगे। तो मैं वाल जहर के बाद ना इनकी दुकान गुलेंदी कि पहुँच गया। सलाम दुआ के बाद को बाइक दसाया, बाइक का मसला टाइमिंग चैन का मसला है तो नाल ट्यूनिंग वगैरह थी में तो इन्हें आखे पुत्र कर दसो मसला क्या नहीं। वाल बैठे रह गए, नाल गपशप लगी है तो बंदा कला है, ना कोई शागिर्द ना कोई इन्हें कट्ठे है। तो मतलब स्पेयर पार्ट्स का समान भी है पिया, नाल मकैनिक भी आप हैं। तो बहुत अच्छे तरीके नाल मोटरसाइकिल की देखभाल की चेक सारे पुरजे। तो मैं वाल पूछी एक गल, मैं कि उस्ताद जी तुरे कने शागिर्द क्यों कह नहीं? आखे पुत्र शागिर्द चोरियां करेंदन, एतबार कहीं दे उत्ते कह नहीं। जैन खड़े दे है ना सारे कने सामान स्पेयर पार्ट्स का पै थे, अनलिमिट सामान पै थे, वो चोरी चाह वेंदन। ई वजह कने ना शागिर्द आखे निसे रख दे। अल्लाह पाक तो को बात ते शाद रखे तो इन बुजुर्ग को भी अपने हिफ्स माने रखे। मैं कि चलो तुसा दोस्तों नाल जरा ना शेयर कर रही। तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करो, सपोर्ट लाजमी करो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।